Good afternoon, student. Today we are going to learn the second problem of graphical method. In previous lecture, we see the graphical method and one problem of graphical method. In previous lecture, we see the problem where rows are greater than column means n by 2 matrix. And today, rows are 2 and column are greater than 2 means 2 by n matrix. So problem dekho, solve the following 2 by 4 game by graphically. Player A, A1, A2, 2 rows hai, aur player B, 4 column hai, aur first row hai 2, 1, 0, minus 2, and second row 1, 0, 3, 2. Then first write the solution, and the given payoff matrix is player A, player B, A1, A2, and player B mein 4 column hai. Therefore, here B1, B2, B3, B4, and write the given matrix 2, 1, 0, minus 2, 1, 0, 3, 2. Then find row minima or maximin and column maxima mini max. So here in first row, smallest element is minus 2. Therefore here write minus 2. And second row, smallest element is 0. And minimum of this maximum is 0. Therefore, yeah, isko 0 ko box kiya hai. Then in first column, maximum element is 2, second column maximum element 1, third column maximum element 3, and fourth column maximum element is 2, and max of min 1. In HR maximum element nikale har ek column ka, aur isme se minimum kaun sa hai 1 hai. Therefore 1 ko box kiya. So minimax is equal to 1. And maximin is equal to 0. Row ka jo rehta usko maximin kehte hai. Aur column ka jo rehta wo minimax. Maximin is equal to 0. Minimax is equal to 1. And maximum is not equal to minimax. Therefore, there is no saddle point. Then the given 2 by 4 game cannot reduce by dominance property. We plot all. आपको ये graphical method से solve करना है तो वो दिए ही है. So we plot the given point on a graph. Here two rows are present. Therefore, in y-axis A1, A2, two rows. And in x-axis here zero origins. Yeah, zero. और देखो एलिमेंट में हाईएस्ट पॉइंट कौन सा है तो इसमें ये मैट्रिक्स में हाईएस्ट सबसे हाईएस्ट है 3. देयरफॉर इन टू लाइन A1 एंड A2 में यहां 0 एक्स एक्सिस ये है एक्स एक्सिस यहां 0 0 के ऊपर 1 2 3 एंड नीचे -1 -2 -3 एंड सेकंड A2 का जो है वहां भी यहां 0 origin 1 2 3 एंड नीचे -1 -2 -3 देन प्लॉट ग्राफ. तो ये अब देखो फर्स्ट कॉलम में कौन से एलिमेंट है. फर्स्ट कॉलम में है 2 और 1. B1 का एलिमेंट है 2 और 1. A1 का 2 और B का 1 है 2. A1 का 2 और B1 A2 का 1. Join this line 2, 1 and that is B1. Then second column के element है 1, 0. 1 है A1 का और A2 का है 0. 1, 0. 1 और ये 0. Draw this line and that is B2. Then third column element is 0, 3. A1 का 0 है और A2 का 3 है. Draw this line.
0, 3, and that is B3. Then fourth column का element है minus 2, 2, A1 का minus 2 और A2 का 2. A1 का minus 2 और A2 का 2. Draw this line, that is B4. In this problem, we know that row are 2 and column are 4, means row less than column. Row column से कम है, means column greater है, column is greater than row. Therefore, we choose the lower region. Therefore, we choose the lower region and highest point of that lower region. So, आपने ये lower region choose. इसके नीचे की और ये लाइन के नीचे की जो रीजन है वो लोअर रीजन, एंड इसका हाईएस्ट पॉइंट कौन सा है, ए पॉइंट हाईएस्ट नहीं है, इससे भी ये भी हाईएस्ट नहीं है, इससे ज्यादा हाईएस्ट ये है, ये पॉइंट हाईएस्ट पॉइंट है. अब देखो ये हाईएस्ट पॉइंट कौन से दो लाइन इंटरसेक्ट होके मिला आपको, तो देखो ये पॉइंट, ये लाइन मीन्स ये लाइन B4 एंड B2 01, ये दोनों लाइन इंटरसेक्ट होके आपको ये हाईएस्ट पॉइंट मिला है, मींस B1 एंड B3 है क्या, नहीं है, B1 एंड B3 नहीं है, तो इसकी स्ट्रेटेजी क्या होगी, जीरो, क्योंकि ये पॉइंट सिर्फ कौन से पॉइंट को पॉइंट इंटरसेक्ट होके मिला है, B2 के और B4 के, देयरफॉर the solution of the shaded portion is a feasible region and the point H is a highest level point or maximum point which is intersecting of the point B2 and B4, and therefore solution of the original 2x4 game reduced to 2x2 game as follows. Then write here player A, प्लेयर बी, प्लेयर ए में दो ही रो है, A1, A2, और प्लेयर बी में 4 थे, तो आपको B3 और B1 उसको 0 में हो गया, क्योंकि हाईएस्ट पॉइंट कौन से दो रो से कॉलम से मिला, B2 और B4. देयरफॉर हियर राइट 1 - 2 - 0 - 2, देन फाइंड द मैक्सिमम एंड मिनिमैक्स. मैक्सिमम मींस रो मिनिमा, एंड पुट इन फर्स्ट रो मिनिमम एलिमेंट इज -2 एंड सेकंड रो का मिनिमम एलिमेंट है 0. देन इन फर्स्ट कॉलम मैक्सिमम एलिमेंट 1 और इसमें का मैक्सिमम 2 और मिनिमम इज 1. हियर मैक्सिमम इज नॉट इक्वल टू मिनिमैक्स, देयरफॉर हियर नो सैडल पॉइंट. देन वी फाइंड अ वैल्यू ऑफ row and column. A22 की वैल्यू क्या है यहाँ पे, A22 is equal to 2. हाँ, तो ये पेज गलत हो गया है, ये पेज नहीं है इसका, देखो इसके बाद में आपको हाँ ये है. देन द ऑप्टिमम मिक्स स्ट्रेटेजी फॉर द प्लेयर ए एंड बी आर गिवन बाय यस ऑफ ए इज इक्वल टू 2 रो थे इसलिए A1 A2 और इसकी स्ट्रेटेजी है P1 P2 एंड एस बी इज इक्वल टू B1 B2 B3 B4 एंड स्ट्रेटेजी इज Q1 Q2 Q3 Q4 क्योंकि 4 रोज है और इसमें Q1 और Q3 क्या है 0 है. वो पॉइंट जो मिला वो कौन से लाइन को इंटरसेक्ट करके मिला आपको, B2 और B4. देयरफॉर हियर Q1 एंड Q3 आर 0, Q1 एंड Q3 आर 0 एंड देयरफॉर Q2 प्लस Q4 इज इक्वल टू 1. यहाँ Q3 है ये और P1 प्लस P2 इज इक्वल टू 1. देन चूज द पॉइंट A11 इज इक्वल टू 3 इन अबव.
a11 is equal to 1, a12 is equal to minus 2. देखो ये प्रॉब्लम वही है या नहीं? गलत है ये प्रॉब्लम. गलत मीन्स ये पीडीएफ में बराबर नहीं निकली है. जान दो फोर. तो आपको मालूम है P1 का फॉर्मूला कौन सा है? A22 माइनस A21 अपॉन A11 प्लस A22 माइनस A12 प्लस A21. और आपको यहाँ ये मैट्रिक्स को देख के वैल्यू लिखनी है. A22 इज इक्वल टू 2 माइनस ऑफ माइनस. आवाज कट होता है? हेलो मैम. हाँ हो कट हो कट होता है. नेटवर्क प्रॉब्लम येते का? फर्स्ट आयकल नहीं येते का तुम्हाला? येते नहीं मैम. कट होते है? कट होता है. मग आता तुमच्या नेटवर्क मध्ये प्रॉब्लम असेल. बाकी चन्ना नहीं मैम. मला नहीं होते है. नहीं बहुतेक तिचा प्रॉब्लेम असू शकते नेटवर्क. हो तिचा तिथे नेटवर्क नसेल की जिथे बसली असेल तिथे. तर बघा आता तू जो फॉर्म्युला आहे ना त्या फॉर्म्युल्यात ह्या व्हॅल्यू टाकायच्या. त्यावरून P1 काढायचा. P1 काढला की 1 मायनस P1 देन वी गेट P2. अँड Q1 के लिए Q1 और Q3 झिरो है और Q2 और Q4 निकाल. Q2 प्लस Q4 इज इक्वल टू 1. देन अगेन यूज फॉर्मूला. तो आपको यहाँ कॉलम पहले रो देन कॉलम एंड राइट द फॉर्मूला A22 माइनस A12 अपॉन A22 माइनस A21 P1 के लिए. और Q के लिए क्या रहता है? A22 माइनस A12 और नीचे का सेम ही रहता है. इससे आपको Q1 और Q2 Q2 मिलेगा. Q2 से Q4 मिलेगा. देन वी राइट द ऑप्टिमल स्ट्रेटजी एंड हेंस द ऑप्टिमल मिक्स स्ट्रेटजी फॉर प्लेयर ए और प्लेयर बी की एस ऑफ ए एंड एस ऑफ बी. तो ऐसे लिखना है एस ऑफ ए इज इक्वल टू एंड एस ऑफ बी इज इक्वल टू. तो ये प्रॉब्लम ये जो पेज आया है ये दूसरा पेज है. ये नहीं है आपका. तो आपको वो प्रॉब्लम सॉल्व करके नीचे लिखना है. देन वी निकालना है. वी निकालने के लिए आपके पास मैट्रिक्स कौन सी है? मैट्रिक्स 2x2 मैट्रिक्स है ये वाली. और इसमें से A11 की वैल्यू 1 है, A12 की -2 है, A21 की 0 है और ये A22 की 2 है. और ये 4 वैल्यू लिख के आपको P1, P2 मिलेगा, Q2, Q4 मिलेगा एंड देन V का फॉर्मूला ये जो है यही यूज करना है. इसमें वैल्यू पुट करो और आपको V भी मिलेगा. एंड देन राइट इन दिस फॉर्म एंड प्रॉब्लम इज फिनिश. देन सेकंड प्रॉब्लम इज सॉल्व द फॉलोइंग 2x4 गेम बाय ग्राफिकली. तो ये भी प्रॉब्लम ग्राफिकली सॉल्व करना है. फर्स्ट राइट द प्रॉब्लम. हियर प्लेयर A1 A2 और प्लेयर B के B1 B2 B3 B4 एंड देन
फर्स्ट रो इज टू टू थ्री माइनस टू एंड सेकेंड रो इज फोर थ्री टू सिक्स. फर्स्ट राइट द गिवन पे आउट मैट्रिक्स, देन फाइंड मैक्सिमम एंड मिनिमैक्स. तो पहले रो का मिनिमम एलिमेंट है माइनस टू, सेकेंड रो का मिनिमम एलिमेंट है टू, इसमें से मैक्सिमम है टू. देन फर्स्ट कॉलम का मैक्सिमम एलिमेंट फोर, सेकेंड का थ्री, थर्ड का थ्री और फोर्थ का सिक्स एंड इसमें मिनिमम है टू थ्री है और थ्री नंबर दो बार है, टू कॉलम एंड थ्री कॉलम में है, देयरफॉर हियर बॉक्स टू थ्री नंबर टू दोनों थ्री को बॉक्स किया है. देन मिनिमैक्स इज इक्वल टू थ्री एंड मैक्सिमम मैक्सिमम इज इक्वल टू टू एंड दोनों इक्वल नहीं है तो गिवन पे आउट मैट्रिक्स हैज नॉट सैडल पॉइंट. देन वी ड्रॉ द ग्राफ. ग्राफ ड्रॉ करने के लिए आपको ए वन ए टू रो टू है, देयरफॉर वाई एक्सिस पे रो लो और एक्स एक्सिस पे यहाँ जीरो करो और जो हाईएस्ट एलिमेंट है इसमें मैट्रिक्स में हाईएस्ट एलिमेंट सिक्स है तो अबव एंड बिलो सिक्स टू माइनस सिक्स ए वन के यहाँ जीरो एक्स एक्सिस यहाँ जीरो एक्स एक्सिस वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स और यहाँ ए वन के भी वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स नीचे जीरो के नीचे माइनस माइनस वन माइनस टू माइनस थ्री माइनस फोर माइनस फाइव माइनस सिक्स नहीं लिखा तो भी चलता. माइनस कितने कहाँ तक है, माइनस टू तक है, देयरफॉर नीचे के नहीं लिखे तो भी चलते. एंड देन हियर अगेन माइनस वन माइनस टू माइनस थ्री और माइनस फोर. अब ग्राफ ड्रॉ करो. फर्स्ट कॉलम के एलिमेंट कौन से हैं? फर्स्ट कॉलम के एलिमेंट है टू फोर तो ए वन का टू और ए टू का फोर ज्वाइन करो दोनों पॉइंट. ए वन का टू और ए टू का फोर दिस इज द बी वन. देन सेकेंड ग्राफ आपको समझ में आया कि प्रॉब्लम फास्ट हो जाता है. नीचे का तो बस आपने जो मिक्स स्ट्रेटेजी का प्रॉब्लम सॉल्व किया है वैसे ही एक बार टू बाय टू मैट्रिक्स में लिख के आपको वो मिक्स स्ट्रेटेजी के मेथड से सॉल्व करना है. अब ए वन का टू है, ए टू का थ्री है तो ए वन का टू और ए टू का थ्री तो ये बी वन है और ये ए वन का टू और बी का थ्री तो ये लाइन निकाली आपने, ये है बी टू. देन थर्ड कॉलम कौन सा है, थ्री टू और थ्री टू, इसका थ्री और इसका टू, थ्री टू ये है बी थ्री और बी फोर की है माइनस टू सिक्स तो ये है बी फोर. देन हियर रो आर टू एंड कॉलम आर फोर, therefore column is greater than row, therefore we choose the lower region. Lower region means ये sub line आपने जो निकाली इसके नीचे की region तो ये region आएगी और इसका highest point आएगा ये और ये point कौन से दोनों line मिलके मिला है आपको B3 और B4. Then write the matrix. B3 कौन सी है, थ्री माइनस टू और बी फोर बी थ्री का है थ्री टू कॉलम और बी फोर का है माइनस टू सिक्स. देन फाइंड मैक्सिमम एंड मिनिमैक्स. फर्स्ट रो का मिनिमम एलिमेंट माइनस टू, सेकेंड रो का मिनिमम एलिमेंट टू, इसमें मैक्सिमम टू और देन फर्स्ट कॉलम का मैक्सिमम एलिमेंट थ्री, सेकेंड कॉलम का मैक्सिमम एलिमेंट सिक्स और इसमें मिनिमम थ्री. मिनिमैक्स इज नॉट इक्वल टू मैक्सिमम. द क्लियरली द गिवन पे ऑफ मैट्रिक्स डज नॉट एग्जिस्ट एनी सैडल पॉइंट. देन वी यूज द मिक्स स्ट्रेटेजी एंड देन फर्स्ट राइट द मिक्स स्ट्रेटेजी फॉर दिस प्रॉब्लम दैट इज एस ऑफ ए एस ऑफ बी. एस ऑफ ए में ए वन ए टू
एंड देन स्ट्रेटेजी फॉर ए वन की स्ट्रेटेजी पी वन है, ए टू की पी टू है, पी वन प्लस पी टू इज इक्वल टू वन एंड एस ऑफ बी इज इक्वल टू बी वन बी टू बी थ्री बी फोर एंड इसकी स्ट्रेटेजी है क्यू वन क्यू टू क्यू थ्री एंड क्यू फोर देन एडिशन ऑफ ऑल दिस क्यू वन प्लस क्यू टू प्लस क्यू थ्री प्लस क्यू फोर इज इक्वल टू वन एंड देन फ्रॉम इंटरसेक्टिंग लाइन we get B3 and B4 means B1, B2, 0. Therefore, Q1, Q2 is equal to 0. Here write Q1, Q2 is equal to 0. And A11 is equal to 3. A11 is equal to 3 means for this matrix. A11 is equal to 3. A12 is equal to minus 2. A21 is equal to 2. Or A22 is equal to 6. Right here and then find up value of strategy P1. P1 is equal to A22 minus A21 row ke element lene hai. A22 minus A21 upon cross A11 plus A22 minus A12 plus A21 and put here the value 6 minus 2 upon 3 plus 6 minus minus 2 plus 2 iski 0 and then 9 and P1 is equal to 4 by 9 and P2 is equal to 1 minus P1. 1 minus P1 means 1 minus 4 by 9. Therefore, we get P2 is equal to 5 by 9. Then Q1, Q2 is equal to 0. Find the Q3. Q3 plus Q4 is equal to 1 and Q3 is equal to write formula in column A22 minus A12 और नीचे का जो रहता है वो सेम ही रहता है A11 plus A22 माइनस A21 प्लस A12 तो ये 9 आएगा और A22 की वैल्यू है 6 माइनस ऑफ माइनस 2 दैट इज 6 प्लस 2 8 Q3 इज 8 बाय 9 एंड Q4 इज इक्वल टू 1 माइनस Q3 दैट इज 1 बाय 9 देन फाइंड द वैल्यू ऑफ गेम एंड वैल्यू ऑफ गेम V इज इक्वल टू A11 इनटू A22 minus A12 into A21 upon A11 plus A22 minus A12 plus A21 ये तो वैल्यू 9 है और ये दोनों का A11 plus multiply by A22 means 6 3 multiply by 6 minus minus 2 multiply by 2 that is minus 4 and minus minus plus plus 4 और in 6 3 is 18 18 plus 4 that is 22 by 9 value of game is 22 by 9 and then write in the optimal mix strategy for player A and B is S of A is equal to A1 A2 P1 ki value hai 4 by 9 P2 ki value hai 5 by 9 and strategy for B S of B is equal to B1, B2, B3, B4 and that is 0, 0, 8 by 9, 1 by 9. तो ये problem पूरा है, लेकिन जो पहले वाला problem था ना, वो पूरा नहीं है. पूरा नहीं है means उसकी एक ऐसे जो mix strategy की जो method है P1, P2 की, तो वहाँ से cut हो गई. शायद वो page नहीं है, ये पहले ही वाले में. तो ये आप बराबर करना, ठीक है? और ये दो प्रॉब्लम होमवर्क के लिए लिखो. होमवर्क होमवर्क बुक में या ये दोनों प्रॉब्लम लिखो. एक ये वाला प्रॉब्लम सॉल्व द फॉलोइंग प्रॉब्लम बाय ग्राफिकल मेथड और इसमें प्लेयर ए में 1 2 A1 A1 A2 A3 A4 और A5 4 रोज एंड 2 कॉलम दैट इज B1 B2 एंड राइट द फर्स्ट रो -6 7 सेकंड 4 -5 -1 -2 -2 5 एंड लास्ट फिफ्थ रो इज 7 -6 तो ये प्रॉब्लम सॉल्व करो
और ये एक असाइनमेंट बुक में सॉल्व करो, ये 7 वाला और ये 6। सॉल्व द फॉलोइंग प्रॉब्लम बाय ग्राफिकली। 2 रोज है, 2 रो है 1, पहला रो है इसमें का 1 3 -3 7 एंड सेकेंड रो है 2 5 4 -6 एक। तो ये 2 प्रॉब्लम आप असाइनमेंट बुक में सॉल्व करो, सॉल्व दिस 2 ग्राफिकल मेथड। हाँ, 6 और 7 का कि 5 6? 6 और 7 आणि 5 पण करून टाका, घेऊन टाका तुम्ही, हे करून टाका ना तुमच्या बुक मध्ये, प्रॅक्टिस होते तेवढीच। 2 मेथडची प्रॅक्टिस होते या प्रॉब्लेम मध्ये, एक तर ग्राफिकल मेथड ना तुम्हाला ग्राफ ड्रॉ करा लागते आणि ती रेडी झाल्यावर काय होते 2 by 2, बरोबर आहे? आणि 2 by 2 मेथड विदाउट सॅडल पॉइंट असेल तर मिक्स स्ट्रॅटेजी मेथड ना आपल्याला पुढचं प्रॉब्लेम काय करावं लागतं, सॉल्व करावं लागतं। तर 2 मेथड होतात ग्राफिकल मध्ये, एक तर ग्राफिकली सॉल्व होते आणि रिड्यूस झाल्यावर मिक्स स्ट्रॅटेजी मेथडने सॉल्व करावं लागतं। आणि 2% 0 सम गेम म्हणजे काय, ह्या गोष्टी बारीक बारीक गोष्टी तुम्ही लिहून ठेवा। आता आपण ग्राफिकल मेथड कशासाठी युज करून राहिलो, गेमला रिड्यूस करण्यासाठी, 2 by 2 मॅट्रिक्स करण्यासाठी ग्राफिकल मेथड, डॉमिनन्स मेथड, मेथड कशासाठी युज करून राहिलो आपण, रिड्यूस करायसाठी। हे लक्षात ठेवायचं, कारण तुमची जर ऑनलाईन एक्झाम झाली तर तुम्हाला सब्जेक्टिव्ह पेक्षा ऑब्जेक्टिव्ह येतील आणि तेव्हा हे कशासाठी करून राहिलो हे आपल्याला कळलं पाहिजे। आणि 2% 0 सम गेम म्हणजे लॉस इज इक्वल टू गेन, लॉस ऑफ 1 प्लेअर इज इक्वल टू गेन ऑफ अनदर प्लेअर। तर ह्या गोष्टी माहीत असल्या पाहिजे आणि हे फॉर्म्युले पण माहीत असले पाहिजे। समजलं काय हे प्रॉब्लेम, समजले का आजचे? फक्त जे पहिले प्रॉब्लेम घेतलं सेकंड नंबरचं ते अर्धवट राहिलेलं होतं, कारण की ते तर मी तुम्हाला फॉर्म्युला सांगून करायला सांगितलं, त्याची पेज ते रॉंग लागलेला आहे म्हणून, ठीक आहे ना? आणि दुसरं प्रॉब्लेम मी पूर्ण घेतलेला आहे आणि हे 2 तुम्हाला असाइनमेंट 6 और 7 असाइनमेंट बुक मध्ये घ्यायचे। समजलं का? हो मॅम। मॅम हे एक्झाम्पल पाठवून देजा मॅम। हे एक्झाम्पल पाठवून देजा म्हटलं मॅम, पीडीएफ हे एक्झाम्पल नाही आहे त्या नोट्स मध्ये। बरं ठीक आहे, हे पीडीएफ मी तुम्हाला टाकून देते ग्रुपवर। फक्त एवढं लक्षात ठेवा की जे पहिलं दुसऱ्या नंबरचं प्रॉब्लेम आहे ते पूर्ण सॉल्व झालेलं नाहीये, ते मध्ये पेज लागलेलं आहे, तर ते फक्त तेवढं कट माराल आणि ते सॉल्व कराल तुम्ही पूर्ण। इथपर्यंत बरोबर आहे, जिथपर्यंत आपण रिड्यूस केलेली आहे मॅट्रिक्स तिथपर्यंत, पण पुढचं काय करायचंय तुम्हाला स्वतः करायचंय। आणि जे 4 नंबरचा प्रॉब्लेम दिसून राहिला आपल्याला पीडीएफ मध्ये ते पूर्ण केलेलं आहे। ठीक आहे, मग लिव करते मी मीटिंग आणि तुम्हाला टाकते मी।